Hello guys, my name is Dheeraj Jadhav. I'm a cricketer and today I'm talking to you about the cricket opportunities and their development. But before we start off, let me introduce myself. I was the left-hand opening batsman. I started my cricket career from Maharashtra Junior Cricket. I played for Maharashtra Ranji Trophy team for 8 years. I was the captain for Maharashtra Ranji Trophy team 3 years. And then I joined Indian Premier League for Pune Warriors. I was the member of Pune Warriors for in the year of 2011 to 2014, and then I started playing as a professional cricket for Assam Ranji team. My cricketing experience is almost 16 years in BCCI circuit, and I have been very fortunate to score almost 10,000 runs in BCCI circuit. And definitely my experience, whatever I have noticed, whatever ups and downs I have faced, I will share with you guys, and definitely it will help all youngsters to choose cricket as a career or just as a fitness. So we'll talk about cricket very soon. Thank you guys. So I think the first point is general information, the basic information about cricket. We all know that cricket is very famous in India, and I think it's the first sports where all youngsters, they would like to play. We have seen a lot of youngsters, even cricket lovers, they play on the street, on their society area, in the ground, wherever the places are available. But when we play cricket, do we know how exactly the game is? What are the opportunities? Can we play as a professional, or can we play just for keeping ourselves fit? लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है, बहुत सारे क्रिकेटर्स ऐसे होते हैं जिनके आइडल्स होते हैं, जो हम टेलीविजन पे देखते हैं। जब मैंने शुरुआत किया था क्रिकेट का, आई स्टार्टेड वेरी लेट, ऑलमोस्ट 18-19 ईयर्स, आई वॉज 18-19 ईयर्स, एंड आई स्टार्टेड माई क्रिकेट नॉट आई हैव चोजन एज अ करियर, बट टू रिमेन फिट एंड टू एन्जॉय माई गेम. दैट टाइम आई यूज टू वॉच टेलीविजन, आई यूज टू सी सौरव गांगुली, Brian Lara, because I was the left-handed batsman. So I used to see them, I used to follow them when I was playing on the ground, whether with my friends or in school cricket or even in the street as well. But I never thought of that I would make a place one day with these all stalwarts, Sachin, Sourav Ganguly, VVS Lakshman, and I would able to sit with them in the dressing room. But that process started when I joined my club cricket professionally, and I started playing on the leather ball. So basic, I would like to share that when you play as a kid, you just start enjoy first, because nowadays the cricket has changed a lot, and I have seen lot of expectations from your friends, your parents, your well-wishers. If they see you, he's a good batsman, वो अच्छा खेल रहा है यार, वो अच्छा है. Even I have seen lot of kids जो 6-7 साल के हैं, लेकिन जो उनको maybe parents, I would like to say that parents, they have, it's a good initiative that you have expectations, but the basic thing is like let them enjoy first. Unless and until he enjoys any sports, we cannot tell him to, you know, we cannot force him to that you have to make career. अगर हम किसी भी चीज़ को एक इनफ टाइम देते, वो स्टूडेंट को भी पता चलता है कि इज ही कैपेबल इनफ टू प्ले एट अ हायर लेवल, इज ही कैपेबल इनफ टू प्ले प्रोफेशनली. बिकॉज आई स्टिल रिमेंबर व्हेन आई यूज टू प्ले क्लब लेवल एंड आई स्टार्टेड परफॉर्मिंग, आई गॉट सिलेक्टेड फॉर महाराष्ट्र अंडर 16 टीम, एंड आफ्टर द सीजन माई कोच आस्क मी, आर यू स्टिल विलिंग टू प्ले cricket, are you still willing to play at a higher level? So that time my coach asked me, questioned me ki ye mujhe karna hai ya nahi, lekin kahin na kahin tab mujhe mere bare mein pata chala tha ki shayad main ye kar paunga, lekin wo question ka answer mujhe milne tak maine 6-7 saal club level pe maine khela, basic level pe maine khela, jahan se mujhe bahut sare feedbacks mile. Hum log aajkal dekhte ki एक दो टूर्नामेंट बहुत अच्छा करने के बाद एक्सपेक्टेशंस हम सडनली डालते हैं प्लेयर्स के ऊपर, पेरेंट्स का आता है, कोचेस का आता है, फ्रेंड्स का आता है, और कहीं ना कहीं
बिफोर ही स्टार्ट गेटिंग इन टू हायर लेवल प्रोफेशनल लेवल वो ऑलरेडी प्रेशर में होता है. सो बेसिक मुझे इतना बोलना है कि उनको अभी खेलने दो, उनको उतना हमने टाइम देना चाहिए कि जितना अगर उनको ये चीज़ें समझ में आती है वो आपको खुद बताएं कि यस आई एम रेडी टू प्ले एट द हायर लेवल और आई एम नॉट रेडी टू प्ले. ठीक है, मैं फिटनेस के लिए हूँ, बिकॉज क्रिकेट सिर्फ हम करियर के लिए नहीं देख सकते. देर आर लॉट ऑफ स्पोर्ट्स वेयर वी कैन सी एक फिटनेस की तौर पे हम देख सकते हैं. हम देखते हैं कि बहुत सारे जिम है, बहुत सारे इंस्टीट्यूट है जो फिटनेस के ऊपर काम कर रहे हैं, लेकिन स्पोर्ट्स भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप बिना करियर बनाए भी आप एक लेवल तक आपको फिट रख सकते हैं और जिसका फ़ायदा आपको पर्सनल लाइफ में या आपके प्रोफेशनल लाइफ में भी हो सकता है. सो मेरे हिसाब से गिव योर स्टूडेंट और मे बी योर किड टू इनफ टाइम टू अंडरस्टैंड वेदर ही इज़ रेडी टू प्ले एज अ प्रोफेशनल और जस्ट टू रिमेन फिट. सो दिस इज माई ओपिनियन. Now we are moving ahead and we are talking about my second point is age groups. I think this is a major point, especially in Asian countries where age factors must be considered for selection at the higher level. See, selection is a different part. But as I said in my first point, first of all, it doesn't matter whether you have started at the earlier or maybe in your mid-age group or maybe you know after 24-25. लेकिन जहाँ तक आपकी इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए कोई भी स्पोर्ट्स या क्रिकेट में, मेरे ख्याल से उसके लिए कोई एज मायने नहीं रखता. एज मायने कहाँ रखता है? जब आप एक लेवल पे खेल रहे हो, जब आपका इंडिया के चांसेस है, डेफिनेटली उस वक्त एट सम एक्सटेंट मुझे लगता है कि शायद एज मायने रखता है. लेकिन अगर आपका परफॉर्मेंस बेहतर है, अगर आप फिट हो वो लेवल तक, तो मुझे नहीं लगता कि वहाँ भी कोई प्रॉब्लम या दिक्कत आनी चाहिए. क्रिकेट शुरुआत करने के लिए एज फैक्टर्स मैं बोलूँगा, पहले तो ये नेचुरल आना चाहिए कि क्या मुझे क्रिकेट पसंद है या नहीं है. मैंने बहुत ऐसे एग्जाम्पल्स देखे कि कोई पेरेंट्स क्रिकेट में भी डालते हैं, कोई पेरेंट्स बैडमिंटन में भी उसको इन्वॉल्वमेंट है, कोई स्विमिंग में भी डालता है. एक फिजिकल एक्टिविटी के लिए अगर आप ये सब ऑप्शंस यूज़ कर रहे हो, डेफिनेटली यू शुड गो फॉर इट. लेकिन जो प्लेयर्स जिसको नेचुरली क्रिकेट पसंद है, डेफिनेटली अगर आप उसको क्वेश्चन पूछोगे कि आपको क्रिकेट को जाना है, बैडमिंटन जाना है, हॉकी जाना है या फुटबॉल जाना है, अगर वो स्टूडेंट आपको बोलता है कि नहीं मुझे क्रिकेट ही खेलना है, तो ये नेचुरल मूवमेंट है उसकी और आई थिंक दिस इज द फर्स्ट पॉजिटिव साइन टू सेंड हिम फॉर क्रिकेट. मुझे लगता है कि मेरा स्टूडेंट क्रिकेट खेलना चाहिए, लेकिन शायद उसको क्रिकेट पसंद ही नहीं है, तो मैं उसको अगर फोर्सफुली डालूंगा तो ना ही वो क्रिकेट सीख पाएगा, ना ही वो उसकी कुछ जो हॉबीज है मे बी अदर स्पोर्ट्स है वो सीख पाएगा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू अंडरस्टैंड हिज इंटरेस्ट कि क्या वो क्रिकेट में जाना चाहता है. ये मैं जो किड्स है उनके लिए बात कर रहा हूँ, जो बच्चे बड़े हैं या शायद जो मैच्योर्ड है उनके लिए तो ये आसान होता है क्योंकि उनको उनके चॉइसेस पता होते हैं. लेकिन जहाँ तक इंडिया की बात किया जाए तो मेरे ख्याल से आउट ऑफ 100 प्लेयर्स डेफिनेटली 90 प्लेयर्स विल जॉइन क्रिकेट, बिकॉज द वे आवर इंडियन टीम आवर BCCI is doing for cricket, I think it's very popular nowadays, and because of IPL, of course, everybody wants to play IPL, everybody wants to play at the higher level. So I think age factor is not important for me, as long as you are so much dedicated, you are honest with your hard work, you are honest with your skill improvement, and definitely ऑफ कोर्स एम तो होना चाहिए किसी भी एज में, लेकिन वो एम हासिल करने से पहले जो प्रोसेस होता है, अगर आप जूनियर हो आपका प्रोसेस है फर्स्ट ऑफ ऑल एंजॉय द गेम, एंजॉय दैट स्किल, एंजॉय दैट फिटनेस लेवल, एंजॉय व्हाट योर कोचेस आर टेलिंग यू, एंजॉय व्हाट योर पेरेंट्स आर टेलिंग यू, वो सब चीज़ें आप एंजॉय करना सीखो पहले. क्योंकि कैसे कि
जब हम छोटे होते हम टूर्नामेंट खेलते हैं, फिर हम उसमें परफॉर्मेंस होता है नहीं होता है, परफॉर्मेंस होता है हम लोग बहुत अच्छे होते हैं, हम लोग अप्रिशिएट करते भी है, लेकिन कभी कभी नहीं हो पाता है, तो क्या हमने उसको नेगेटिव लेना चाहिए? और ये चीज़ें मैंने जूनियर क्रिकेट में बहुत देखा है, क्योंकि कंपटीशन उतना होता है, फ्रेंड्स और जो हमारे सराउंडिंग, जो हमारे वेल विशर्स होते हैं, उनसे बहुत सारे कमेंट्स, फीडबैक्स जूनियर्स को मिलते रहते, और कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट उसके मेंटल स्ट्रेंथ पे भी पड़ता है। तो मुझे लगता है कि एज ग्रुप में अगर कोई बच्चा जूनियर है और वो खेल रहा है, तो उसको फ्री हैंड आप ने देना बहुत इम्पोर्टेंट है। करियर ये बात की बात है, हाँ हम उन बच्चों को बोल सकते हैं जो 20 साल से बड़े हैं और जो कभी लेदर पे खेले ही नहीं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनके पास टैलेंट नहीं होता है। डेफिनेटली उनके पास टैलेंट होता है, कभी कभी कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से वो लोग खेल नहीं पाते, और क्रिकेट एक ऐसा गेम है कि जहाँ सबको पता है कि क्रिकेट इक्विपमेंट्स, क्रिकेट शूज़, बैट्स वगैरह इस थोड़ा ये एक्सपेंसिव होता है, जो हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता, स्पेशली इन इंडिया और मे बी इन एशियन कंट्रीज। रूरल एरियाज में मैंने देखे कि बहुत सारे टैलेंट है, लेकिन अगर क्रिकेट मुझे खेलना है, आपको किट लेना है, तो आपको सबको पता है कि कितने ये फाइनेंशियल यू नो डिस्टर्बेंस हो सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास वो सही टैलेंट है, तो मेरे ख्याल से आपने क्रिकेट ज्वाइन करना चाहिए। इफ़ यू गेट अ गुड कोच, इफ़ यू चूज़ द प्रॉपर क्लब, डेफिनेटली इंडिया और ऐसे बड़े शहरों में ऐसे क्लब्स, ऐसे कोचेस, ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। और ऐसे एग्जाम्पल में भी आपको देना चाहता हूँ, वन ऑफ माई फ्रेंड मुनाफ पटेल, वी ऑल नो मुनाफ पटेल, ही वॉज वेरी रॉ, और वो जिस रूरल एरिया से उसने आया था, वो आया था, ही वेंट टू बड़ौदा इन वन अकेडमी, मिस्टर किरण मोरे वॉज देयर, एंड किरण मोरे सर ने उसको देखा, उसको पेस देखा, उसको उसका डेडिकेशन देखा, और जब उसने फर्स्ट टाइम बॉलिंग किया, उसके पास कुछ नहीं था, वो एक सीधे चप्पल पे आया था, उसने सिर्फ इतना ही बोला किरण मोरे सर को, सर मुझे बॉलिंग करना है, आप देख लीजिए, और कहीं ना कहीं किरण मोरे सर ने भी वो भरोसा रखा, उसने उसके कुछ बॉल देखे, और उसने जिसको बॉलिंग किया वो सब बड़ौदा के रणजी ट्रॉफी प्लेयर्स थे, करण, और उसका एक सेशन में किरण मोरे सर ने उसको आइडेंटिफाई किया कि यस डेफिनेटली ही हैज़ अ गुड टैलेंट एंड ही कैन बी अ गुड प्लेयर, और उसके बाद किरण मोरे सर ने उसको हेल्प किया, देन मुनाफ ने वो ज्वाइन किया। तो माय पॉइंट इज कि मुनाफ तब ऑलमोस्ट एक मिड एज में था जब उसने ये गेम्स को अपनाया, ये गेम स्टार्ट किया, लेकिन उसमें एक कैसी एक ये बात थी कि उसमें डेडिकेशन था, उसमें एक विल पावर था कि मैं 18-19 साल के बाद भी अगर मैं खेल रहा हूँ तो मेरे आगे बहुत चैलेंजेस है, क्योंकि वो कुछ नहीं खेला था, उसको पता नहीं था लेदर बॉल क्या कैसा होता है, क्या डालना है, क्या स्विंग वगैरह, उसको कुछ उसका आइडिया नहीं था, लेकिन उसके पास एक था कि उसके पास एक जोश था कि मुझे करके दिखाना। और एक प्लस पॉइंट ये है, जैसे मैंने पहले भी बोला, कि उसको एक सही कोच भी मिले, जो किरण मोरे सर ने उसको हेल्प किया, उसको इक्विपमेंट्स दे दिया, और उसके बाद देन उसको मेरे ख्याल से स्टेट प्रोबेबल्स में इंक्लूड किया, देन ही स्टार्टेड परफॉर्मिंग। सो एज ग्रुप्स में इतना ही बोलना चाहता हूँ कि इम्पोर्टेंट नहीं है कि आप 20-22 साल के बाद क्रिकेट चालू करते हो और आपको कहीं मौका नहीं होता है। ऑस्ट्रेलिया में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है कि जो आफ्टर 25 उनको नेशनल टीम में चांसेस मिलते हैं, और कुछ प्लेयर्स तो मैंने ऐसे देखे कि जो 30 के बाद उनको नेशनल टीम में चांस मिला है। तो अगर हम ऑनेस्टली परफॉर्म, कंसिस्टेंसी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ऑनेस्टली हम लोग फिट है, तो डेफिनेटली हम लोग को ये मौका मिल सकता है। और जैसे इंडिया में भी मैं बोलना चाहता हूँ कि हमारे पास भी ऐसे एग्जाम्पल्स है, मैं डेफिनेटली बोलना चाहूँगा मुंबई से जो है प्रवीण तांबे, जो सबको पता है, आई थिंक ही इज़ अ गुड एग्जाम्पल फॉर ऑल दोज क्रिकेटर्स कि 30-35 ठीक है आप खेल सकते हो, लेकिन अगर वो 40 एज में जाके अगर वो डेब्यू कर सकता है, तो मेरे ख्याल से आप जो भी पोटेंशियल प्लेयर है, ही कैन प्ले एट अ फर्स्ट क्लास लेवल, डेफिनेटली रणजी ट्रॉफी या क्लब लेवल, हायर लेवल पे खेल सकता है। तो कहीं ना कहीं एज ग्रुप इतना मायने मेरे ख्याल से नहीं रखता। हाँ, जब तक अगर आप डेफिनेटली प्रैक्टिस कर रहे हो, अगर आपके पास अच्छा कोच है, आपके पास अच्छा क्लब है,
तो डेफिनेटली यू विल अचीव व्हाट यू आर एमिंग फॉर. ओके गाइस, सो आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट वी व्हाट आई टॉक्ड अबाउट क्रिकेट एंड एक्सप्लेन इट एंड रियली एंजॉयड द सेशन टुडे एंड वुड लाइक ऑल्सो know that if any queries or any questions, do contact us at the Pune Western Club, which is at Bhugao Songbirds premises. Thank you very much.